सनी लियोनी जब 10 साल की थी दोस्तों, तो एक दफ़ा उसकी मॉम ने उसे कहा कि बेटा जल्दी से आओ और दूध पी लो। तो सनी लियोनी ने आगे से कहा कि मॉम मैं दूध नहीं पीती। तो सनी लियोन की मॉम ने आगे से कहा कि बेटा देखो, जब अगर तुम दूध नहीं पियोगी तो तुम बड़ी कैसे होगी। तो सनी लियोनी ने अपनी मॉम को बोला कि मॉम आप भी तो दूध नहीं पीती, आप भी तो बड़ी हो गई हैं। तो सनी लियोन की मॉम ने कहा कि बेटा देखो जिद नहीं करते, जल्दी से आओ और दूध पी लो। तो सनी लियोनी जल्दी से भागती हुई आई और गट गट करके पूरा दूध का गिलास पी दी। खैर दूध तो सनी लियोनी ने पी लिया, लेकिन सनी लियोनी का नाम सुन के मेरी वीडियो एंड तक देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। ओ सुधर जाओ यार, किन कामों में पड़े हुए हो, किन कामों में, सुधर जाओ।